है अलका पांडे मेरा आईडी है। और मेरा वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगेगा तो उसको सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, लाइक करिएगा और अच्छा लगेगा तो शेयर भी करिएगा। और फ्रेंड्स, आज मैं इतनी ज़्यादा खुश हूँ, मैं क्या बताऊँ आप लोगों को। मुझे बहुत ही अच्छा लगता है, मैं क्या बताऊँ आपको, इतना अच्छा लग रहा है कि मेरी खुशी नहीं समा रही अंदर। मैं सोची आप लोगों से भी मैं बात करूँ, आप लोगों को भी दिखाऊँ। फ्रेंड्स, आप लोग मेरे ब्लॉग में देखे होंगे कि मैं एक गौ माता है, सफ़ेद कलर की हैं। मैं उनको रोटी अक्सर देती हूँ, आती हैं, मैं उनसे बात भी करती हूँ, बैठती हैं मेरे साथ, खूब सहलवाती हैं। और अगर मेरा गेट खुला है ना तो गेट खोल के भी अंदर सीधे किचन तक चली जाती हैं। वो इतनी मतलब इतना समझदार है, उनको बस देखना है मुझको। तो अभी हम लोग सोए थे, फिर उठे हैं, चाय पिए हैं, फिर बाहर आए तो जानते हैं आप लोग मैं क्या देखी हूँ, अभी दिखा रही हूँ। और इस गौ माता को जो है बेबी होने वाला था और हम लोग को पता नहीं था कि ये आज लेकिन इनको कोई पाला नहीं है। और हम लोग को पता नहीं था कि हमारे घर के सामने वहाँ देख रहे हैं झाड़, वो कोने पे रात में इनको यहीं पे बेबी हुआ है। बस बैठी थी, बच्चे देखे थे, लेकिन वो सब ये नहीं समझे कि उनको मतलब बेबी होने वाला होगा, बच्चों को नहीं पता था। और अभी जो है यहीं घास वास खाने के लिए अभी आई हैं अपने बच्चे के साथ। इनके बच्चे को कुत्ते दौड़ा लिए थे तो हम लोग सोचे क्या हुआ, बाहर आके देख रहे हैं तो ये थी इनका बेबी था, छोटा छोटा, इतना प्यारा। मैं क्या बताऊँ आप लोग को, मैं दिखाती हूँ अभी, ये देखिए देख रहे हैं कितना सुंदर है बच्चा। और ये है गौ माता। वैसे मैं रोटी इनको भी खिलाती हूँ, ये ब्लैक वाली जो है इनका नाम तिलक है। और ये देखिए इनको अभी मैंने टोस्ट दिया है। और इनके लिए अभी पता नहीं था ना, तो थोड़ा थोड़ा जब गांव में मैं रहती थी जब, तो हमारे घर पे गाय वगैरह रहती थी, तो जब उनको बेबी भी होता था तो मम्मी देखी थी मैं दाल का जूस वूस ये सब खिलाती लाती थी। तो मैंने अभी इनको रोटी खिलाया और टोस्ट था, टोस्ट खिलाया। और बेबी इधर उधर भाग रहा था, वो घबरा रही थी गौ माता। ये देखिए ये गौ माता घबरा रही थी बहुत, इनका बेबी जो है यहीं इधर उधर भाग रहा था। पहले जब नहीं हुआ था तो ये गेट के अंदर सीधे चली जा रही थी, और जब बेबी हो गया तो इसको भी कहते हैं ना कि जो मम्मी करती है वही बच्चे भी करते हैं। ये हुआ आज, ये भी सीधे गेट के अंदर ही जा रहा था, लड़खड़ाते लड़खड़ाते। हम लोग पकड़े कि कहीं गिर